एक बात कहूँ, प्लीज गौर से सुनना। अगर जिंदगी में खुशी चाहिए तो इबादत करो, सुकून चाहिए तो कुरान पढ़ो, तंदुरुस्ती चाहिए तो रोजा रखो, अगर चेहरे पर नूर चाहिए तो तहज्जुद पढ़ो, और अगर बरकत चाहिए तो दरूद पढ़ो। इंसान का मुकद्दर उतनी बार बदलता है जितनी बार वो अल्लाह से दुआ करता है। कोशिश करने से भी अगर कुछ हासिल नहीं हो रहा तो खामोश रहकर सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दो। अल्लाह सबसे बेहतर करने वाला है। अल्लाह जब राजी होता है तो सबसे पहले सजदे की तौफीक देता है, तो फिर वो चाहे सजदा गम का हो या फिर खुशी का। आज कब्रिस्तान अकेले जाने में डर लगता है, तो जरा सोचो कि क्या होगा जब रातें भी वहीं गुजारनी पड़ेंगी। ये तो दुनिया खत्म हो जाने वाली चीज़ है, तो बस इसलिए अपने अल्लाह को याद रखो और याद करो जो सबको सुनता है। बेशक वो रहमान और रहीम है। अपने अल्लाह से मदद मांगा करो क्योंकि वो सब जानता है। जिसको अपने अल्लाह के सामने सजदा करने की तौफीक मिल गई उसे सब मिल गया, और जिसे ना मिली उससे बड़ा बदनसीब और कोई नहीं। अल्लाह के सिवा किसी से भी उम्मीद ना लगाओ। माँ की गोद से कब्र की दीवार तक जिंदगी का हर पहलू पर नजर डालो, देखो कि अल्लाह के सिवा कोई भी काम नहीं आता।